Welcome kids to our channel Crazy Annie. Let's start with some new today. भेड़िया और 7 छोटे बकरे। एक बार की बात है, एक बकरी माँ थी जिसकी 7 छोटे बच्चे थे। वह उन्हें बहुत प्यार करती थी और हमेशा उन्हें जंगल में रहने वाले बड़े बुरे भेड़िए से सावधान रहने के लिए चेतावनी देती थी। एक दिन बकरी माँ को भोजन लाने के लिए बाहर जाना पड़ा। जाने से पहले उसने अपने 7 बच्चों को इकट्ठा किया और कहा, प्यारे बच्चों, मैं जंगल में जा रही हूं, भेड़िए से सावधान रहना। अगर वह यहां आ गया तो वह तुम सबको खा जाएगा। वह अक्सर अपना रूप बदलता है, लेकिन तुम उसकी खुरदरी आवाज और काले पंजों से उसे पहचान सकते हो। छोटे बकरों ने अपनी मां को आश्वासन दिया कि वे सावधान रहेंगे। बकरी मां चली गई और बच्चों ने दरवाजा बंद कर दिया। कुछ ही समय बाद दरवाजे पर दस्तक हुई और एक आवाज आई, दरवाजा खोलो प्यारे बच्चों, तुम्हारी मां आई है और उसने तुम्हारे लिए कुछ लाया है। लेकिन छोटे बकरों ने भेड़िए की खुरदरी आवाज से उसे पहचान लिया और उत्तर दिया, हम दरवाजा नहीं खोलेंगे, तुम हमारी मां नहीं हो। उसकी आवाज कोमल और मीठी है। तुम भेड़िए हो। भेड़िया समझ गया कि वह पकड़ा गया है, इसलिए वह एक दुकान पर गया और अपनी आवाज को नरम बनाने के लिए कुछ चौक खरीदी। वह वापस आया, फिर से दरवाजा खटखटाया और एक कोमल आवाज में बोला, दरवाजा खोलो प्यारे बच्चों, तुम्हारी मां आई है और उसने तुम्हारे लिए कुछ लाया है। लेकिन चालाक छोटे बकरों ने खिड़की से भेड़िए के काले पंजे देख लिए और कहा, हम दरवाजा नहीं खोलेंगे, हमारी मां के काले पंजे नहीं होते, तुम भेड़िए हो। भेड़िया बहुत गुस्से में आ गया। वह बेकरी में गया और आटे की मांग की ताकि वह अपने पंजों को सफेद बना सके। अपनी आवाज को नरम करके और अपने पंजों को छिपाकर वह फिर से छोटे बकरों के घर पहुंचा। दरवाजा खटखटाया और कोमल आवाज में कहा, दरवाजा खोलो प्यारे बच्चों, तुम्हारी मां आई है और उसने तुम्हारे लिए कुछ लाया है। इस बार छोटे बकरे धोखा खा गए। उन्हें लगा कि यह उनकी मां है और उन्होंने दरवाजा खोल दिया। लेकिन जैसे ही दरवाजा खुला, भेड़िया अंदर घुस आया। छोटे बकरों को बहुत डर लगा और उन्होंने छिपने की कोशिश की, लेकिन भेड़िए ने छह को ढूंढकर निगल लिया। सबसे छोटा बकरा घड़ी के केस में छिप गया और भेड़िया उसे नहीं ढूंढ पाया। भरे हुए पेट के साथ भेड़िया बाहर गया और एक पेड़ के नीचे सोने लगा। थोड़ी देर बाद बकरी मां घर लौटी और दरवाजा खुला पाया। उसने अंदर का दृश्य देखा और घबरा गई। उसने अपने बच्चों को एक एक करके बुलाया, लेकिन कोई जवाब नहीं मिला। आखिरकार सबसे छोटा बकरा, जो घड़ी में छिपा हुआ था, बाहर आया और उसे सब कुछ बताया। बकरी मां का दिल टूट गया, लेकिन उसने अपने बच्चों को ढूंढने का संकल्प लिया। वह और सबसे छोटा बकरा बाहर गए और सोते हुए भेड़िए को पेड़ के नीचे पाया। उन्होंने उसका बड़ा फूला हुआ पेट देखा और समझ गए कि बाकी बच्चे अभी भी अंदर जीवित हैं। बकरी मां जल्दी से एक कैंची, सुई और धागा लेकर आई। उसने सावधानी से भेड़िए का पेट काटा और 6 छोटे बकरे बाहर आ गए, जीवित और सुरक्षित। फिर बकरी मां ने भेड़िए के पेट को बड़े बड़े पत्थरों से भर दिया और उसे फिर से सी दिया। जब भेड़िया जागा तो उसे बहुत प्यास लगी, क्योंकि उसके पेट में भारी पत्थर थे। वह कुएं पर पानी पीने गया, लेकिन पत्थरों के वजन के कारण वह उसमें गिर गया और डूब गया। 7 छोटे बकरे और उनकी मां खुशी खुशी रहने लगे, भेड़िए के डर से मुक्त। कहानी की शिक्षा, हमेशा सतर्क रहना चाहिए और अपने प्रियजनों की चेतावनियों को सुनना चाहिए। धोखा खतरनाक हो सकता है, लेकिन चालाकी और एकता से सबसे कठिन परिस्थितियों का भी सामना किया जा सकता है। Thank you for watching Kids Crazy Annie. Like, share, and subscribe.